तो स्वागत है गाइस मेरे एक नए यूट्यूब चैनल में। मैं आपको आज कुछ खांसी के बारे में बताना चाहता हूँ। जैसे कि आपको अगर सूखी खांसी है तो आपको मैं एक सिरप बताना चाहता हूँ। ये मैकबेरी सिरप है। आप नज़दीक ही मेडिकल से किसी भी मेडिकल स्टोर से आप ले सकते हैं और ये सूखी खांसी के लिए सबसे बेस्ट है। इन केस अगर आपको गीली खांसी है तो उसके लिए आप मैकबेरी एक्सी सिरप ले सकते हैं, जो आप अपने नज़दीकी मेडिकल से ले सकते हैं, जो आपको सबसे बढ़िया गिरेगा सूखी खांसी के लिए। अगर ऐसे ही नॉलेज के बारे में आप जानना चाहते हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल को फॉलो करो और डू सब्सक्राइब गाइस। थैंक्स।